सो हेलो एवरीवन, कैट 24 का जैसा सिचुएशन होगा दैट इज 3 लाख कैंडिडेट विल बी अपीयर्ड फॉर द एग्जामिनेशन। तो इसमें अगर आपने 30% ऑफ क्वेश्चंस मतलब 66 नंबर ऑफ क्वेश्चंस रहेगा, उसमें 30% ऑफ क्वेश्चंस आपने अगर सही अटेम्प्ट किए हो, डेफिनेटली यू विल गेट 99.99 परसेंटाइल। एंड आपको कैट कॉम्पोजिट स्कोर बहुत अच्छा होंगे तो आपको डेफिनेटली IIM अहमदाबाद, बेंगलोर, कलकत्ता से कॉल आ जाएगा। उसके बाद कन्वर्ट होना कि नहीं होना तो अलग चीज़ है, क्योंकि 1500 टोटल फर्स्ट में रहोगे तो ऑटोमेटिकली कोई भी आप एक तो IIM मतलब IIM अहमदाबाद, नहीं तो बेंगलोर, नहीं तो कलकत्ता में आपको कन्वर्ट होगा, कोई भी आपको कैटेगरीज का हो, ठीक है ना। तो सो लेट्स होप फॉर द बेस्ट एंड यू नो दैट इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट वीडियो व्हाट आई एम गोइंग टू अपलोड रिलेटेड टू सी मैट ऑलरेडी अपलोडेड। तो जाकर देखो, मेरा जो वीडियो का चैनल है उसमें जाकर देख लो, पूरा वीडियो दिया हुआ है। ओके, सो थैंक यू, बेस्ट ऑफ लक, प्लीज सब्सक्राइब।